second semester. This is our assistant house. Working on magnetic elevation. Today, most of the earthquake houses are using rubber and a spring to protect from earthquake. But this is an upgraded version which is working on magnetic elevation. In this, the house is floating because the magnets is facing face. It is on floating. The holes are facing each other so that the magnets is lying in the air. Today there are many earthquakes in Japan. बट इससे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। जैसे हम इसको करें तो इससे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। वैसे ही जब नीचे से आएगा तो जब ये होगा सब अपने टीचर नहीं मैम। और इसको मतलब अभी कॉस्टली है बट ये वर्क कर रहा है अभी। इसका ट्रेन वर्क कर रहा है। जैसे मैग्नेटिक ट्रेन है जो जापान में भी चल रहा है। इसका स्पीड 400 की बहुत स्पीड है मैम। कोई भी वर्क को मतलब बहुत जल्दी तक पहुँचाने का काम करता है। मैम यूज हो रहा है छोटे छोटे घरों में। जैसे जापान में भी यूज हो रहा है क्योंकि अभी कॉस्टली है तो छोटा अभी अब हम लोग जो है पर्सनली अफोर्ड नहीं जिससे कि जो मैग्नेटिक पावर है उसको बढ़ाया जा सके ताकि बड़े बड़े वजन की लोड नहीं सके। डिपेंड करता है मैम मैग्नेटिक फोर्स कितना। यस अब मैम हम छोटा मैग्नेट ले लेंगे और बिल्डिंग ज़्यादा बड़ा रहा तो कोई फायदा नहीं होगा। यस अगर मैम अभी भी हम कोई बिल्डिंग में आते हैं तो मैम हम लोग पहले इंजीनियर से लेते हैं कि यहाँ क्या इन्फॉर्मेशन लेते हैं कितना पिलर का कितना मोटाई होना चाहिए। वो भी मैम अगर ये बनाएंगे तो इसलिए कि हम पूछेंगे जो मतलब इसके लिए एक्सपर्ट अगर मुझसे पूछेंगे तो वो बताएगा कितना आप कितना बनाना चाहते हैं बिल्डिंग। वही सारा मैग्नेटिक फील्ड उसमें रहेगा। तो मैम अगर हम यहाँ पे यहाँ से कुछ भी अर्थक्वेक मतलब आ जाए हमें कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। अर्थक्वेक आएगा जाएगा नो मैम फिर भी नहीं क्योंकि मैम इसमें एब्जॉर्ब कर लेगा मैम। जो भी यूज होता है अर्थक्वेक प्रूफ हाउसेस में होता है रबर होता है या फिर स्प्रिंग होता है बट उसमें भी वाइब्रेशन जो है जाता है हाउस बट ये उसमें वाइब्रेशन भी नहीं जाएगा बिकॉज इट इज फ्लोटिंग। मैग्नेट एब्जॉर्ब कर लेते हैं। आप बोल रहे इधर उधर चलो चलो वो कोई मूवमेंट भी नहीं हो रहा है ऐसे मतलब नीचे से हम लोग नीचे से नहीं क्रूज कर सकते बेल से। तो दैट्स व्हाई हम लोग इसको अगर हिलाते हैं तो ऊपर नहीं हिलेगा। ये सेंसर हम लोग लगाए हुए थे सर बट यहाँ पे एयर के चलते सेंसर टच हो जा रहा है तो सेंसर काम नहीं कर रहा है। वाइब्रेशन सेंसर था जिससे हम प्रूव कर सकते थे नीचे से भी बट यहाँ पे काम नहीं कर रहा है। एयर इतना हो जा रहा है कि एयर के कॉन्टेक्ट में वाइब्रेशन काम नहीं कर रहा है। दैट्स व्हाई हम लोग ऊपर से अभी दिखा रहे हैं प्लॉट प्रोसेस से कि आप लोग को मतलब तो हम लोग ऐसे को मतलब आपको सेटिस्फाई कर सकते हैं क्या मतलब हम बताना चाहेंगे।